नमस्कार। कहते हैं कि इस कलयुग में अच्छी गर्लफ्रेंड मिलना धूप में तारे ढूंढने के बराबर है, लेकिन इस लड़की ने श्रेष्ठ गर्लफ्रेंड का खिताब अपने नाम कर लिया है। बॉयफ्रेंड की पल पल की खबर रखना, उसको पबजी खेलने देना, उसे अपने दोस्तों से मिलने की हर बार अनुमति देना, उसे अपनी सहेलियों से मिलवाते रहना, उसे बार बार कॉल करके नहीं पकाना और भरपूर स्पेस देना, ये इनकी खासियत है। गर्लफ्रेंड हो तो ऐसी, वरना ना हो।